आज का व्लॉग रॉबिन के पनीर खाने से चालू होता है और यहाँ हमें दिखी एक ही साइज़ की अलग अलग कलर वाली गाय। फिर ढूंढा हमने बलून वाला पंप और फिर क्या, हमेशा की तरह इनकी लड़ाइयाँ। चलो फिर निकले हम थोड़ा सामान लेने। हर जगह भीड़ थी और ली हमने दाल मोठ। मंदिर भी सजना चालू हो गया। रॉबिन चिपकली, जल्दी आओ जल्दी आओ। वो देखो, वो उधर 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 ऊपर ऊपर। हाँ अबे वो देखो ऊपर, वो अबे पकड़े ऊपर ऊपर। हाँ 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 वो, हाँ देखा चिपकली देखी।